Hey guys, Assalamu alaikum. I hope you are all well. Today is my first video on YouTube. I hope you enjoying this video. Today I am going to show you how to cook bird nest. So without time waste, let's get started. सबसे पहले हम लेंगे उबला हुआ आलू और इसमें से थोड़ा निकालेंगे डेकोरेट करने के लिए। और फिर हम यहाँ पे लेंगे कटा हुआ प्याज, कटा हुआ मिर्च, कटा हुआ धनिया और थोड़ी सी डेकोरेट करने के लिए निकाल देंगे। फिर लेंगे हम भुना हुआ सेवई, भुना हुआ जीरा जो कुटा हुआ है अच्छे से, नमक सबसे ज़रूरी चीज़, और मैदा, पानी, देन ऑयल। अब हम लेंगे आलू मैश करने के लिए, इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। देन ये आलू मैश हो चुका है, इसमें हम डालेंगे कटी हुई मिर्च और सारे प्याज डाल देंगे और फिर धनिया। अब हम इसमें डालेंगे मसाला, भुना हुआ जीरा 1 चम्मच डाल देंगे, और नमक स्वाद अनुसार अपने हिसाब से आप डाल दीजिए। देन इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे ये मिक्स हो चुका है। ये डेकोरेट करने के लिए जो आलू रखे थे उसमें हल्का सा नमक स्वाद अनुसार डालकर उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर उसको साइड में रख देंगे। और यहाँ पे अब हम लेंगे मैदा, इसमें पानी ऐड करेंगे, मैदे का घोल बनाएंगे अच्छा पतला। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पे घोल बन चुका है पतला। So bird nest recipe is now ready. I hope you enjoy this video. Do not forget like, share, subscribe my channel. Thank you. Allah Hafiz.